गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो नाउ यू मस्ट बी फीलिंग रिलैक्स्ड आफ्टर हैक्टिक एग्जामिनेशन शेड्यूल फॉर प्री एग्जामिनेशन फॉर अबाउट 1.5 months. सिंस सितंबर फर्स्ट वीक वी आर थ्रू एग्जाम्स एंड यस्टरडे वॉज द डे वेन IBPS PO Pre is over for all shifts. Now the question comes to our mind, what should be our strategy for future? Now only one pre is pending, that is for IBPS clerk, and that too in the month of December. So preparing for multiple exam is always challenging. In between there may be examinations like National Housing Bank and other organizations also, if you failed for that. But my advice will be, you should always focus on bigger examinations where vacancies are more and chances of your selection are higher. Then there can be different news spreading in the market about so many other things. Should we accept all the news on the face value, or we avoid such news on the face value? This is our choice. But my advice is, we should remain focused on our target. Yesterday I advised you, irrespective of your attempt, now you should shift your focus to mains. On that video, I have tried to explain various events that has happened in past and to draw lesson from the history. Some of our subscribers and viewers also posted that, sir, I agree with you. I was not sure that I will clear the pre, and I have not prepared last year, and suddenly I got message that I have cleared the pre. 14 days were lost and I could not make up the loss in remaining days, and I lost the mains. Now this is the story that happens every year. Thousands of people, they lose the chance, they lose the opportunity merely by having wrong notions about the result. Some people, more especially with the people, those who have attempt less, they are affected by the news spread by certain people that cutoff will be high, and they lose hope and they stop spreading. It does not affect the people, those are spreading the news, because they are not in competition. But it definitely affects the candidates whose career is at stake. And that's why this channel always tries to show you right path. This channel always tries to give you right advice. And the right advice is focus on study. Because the prediction game is just a guess. The real result depends on so many factors which nobody can calculate. Even if we try to calculate, it is only a guess. The real result will depend upon various factors. So there is always strong possibility that you may clear the pre. Always the chances of clearance are more than chances of non-clearance. So you should always assume that you will clear the pre. As you have appeared in pre, if you could not perform well, that means others should also be sailing in the same boat. So I will get a chance to appear for main. That should be your mindset. The moment you have accepted this harsh reality, you will be able to focus on examination. Now, as multiple exams are ahead of us, what should be our strategy? Last week also, I put a video in that I advise you to focus on one exam on a day. And to help you, I am posting one video daily to draw your focus on a particular exam. If you simply follow the advice given in that video, it will help you
what should be done today. Now, this is a possibility. Say today I am posting a video on IBPS PO main and you are not appearing for IBPS PO. In that case, utilize that time on the exam for which you are likely to appear. That means change the name of exam and follow the same footsteps for the another exam. That will help you to travel a journey on the day. So God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अब आज आप काफ़ी रिलैक्स महसूस कर रहे होंगे क्योंकि जो हमारा डेढ़ महीने का मैराथन सेशन था प्री एग्ज़ाम्स का, वो कल ख़त्म हो गया. सितंबर के पहले हफ्ते से लगातार एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और जिसमें तीन एग्ज़ाम के प्री अब संपन्न हो गए हैं. ये है IBPS RRB ऑफिसर, IBPS RRB ऑफिस असिस्टेंट एंड IBPS PO. इससे पहले आप दो और एग्ज़ाम का प्री दे चुके हैं पर अभी उसका मेन नहीं हुआ है, वो है SBI जूनियर एसोसिएट और RBI असिस्टेंट. तो इस प्रकार पांच एग्ज़ाम अब ऐसे हैं मेन के जो आने वाले दिनों में होने वाले हैं. अब हमारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कैसे हम आगे चलें कि इन पांच एग्ज़ाम में यदि हमें बैठने का मौका मिलता है तो हम उसको आसानी से क्लियर कर सकें और एक कदम आगे बढ़ सकें अपने नौकरी की तरफ. ये सबसे बड़ा प्रश्न है अधिकांश लोगों के दिमाग में. इसके अलावा अब एक एग्ज़ाम ऐसा है जिसका प्री भी बचा है, वो है IBPS क्लर्क, जिसका प्री होना है दिसंबर में. सबसे पहली बात तो ये है कि इस दौरान दुनिया भर की खबरें आएंगी, क्या हमें उस पर ध्यान देना है या हमें पढ़ाई पर ध्यान देना है, पहला तो हमें ये फैसला करना है. मेरी सलाह ये है कि हम न्यूज़ को नहीं रोक सकते, न्यूज़ अच्छी भी आएंगी ख़राब भी आएंगी, उसको आने दीजिए. आपको अपनी पढ़ाई पर फोकस बनाए रखना चाहिए. जो कुछ होगा सबके सामने होगा. जब तक IBPS या स्टेट बैंक या RBI कोई चीज़ अपने वेबसाइट पर नहीं डालती है, यदि हम उसके ऊपर चर्चा करते हैं तो वो सिर्फ हमारे टाइम को ही व्यर्थ कर रहा है. हमें ये मान के चलना है कि यदि मैं प्री में बैठा हूँ तो मैं ज़रूर पास होऊंगा और मुझे मेन में बैठने का मौका मिलेगा. अगर हम ये अपनी मनोस्थिति बना लेते हैं तो हम अच्छे रहेंगे. कल के वीडियो में मैंने आपको बताया कि कोई भी व्यक्ति कट ऑफ को प्रिडिक्ट नहीं कर सकता. क्यों नहीं कर सकता, क्योंकि कट ऑफ बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंडेंट है जो कैलकुलेट करने किसी मॉडल में डालना असंभव है. फिर भी हम लोग प्रयास करते हैं, तरह तरह के कयास लगाते हैं, वो सिर्फ अपने मन को शांत करने के लिए होता है. अब मैंने आपको ये बताया कि कई बार हमें ऐसा लगता है कि मेरे प्रयास कम है और शायद मैं एग्ज़ाम पास नहीं करूँगा, और ऐसा माहौल भी होता है चारों तरफ क्योंकि कुछ लोग बता रहे होते हैं कि बहुत ज़्यादा कट ऑफ जाएगा और उससे हम प्रभावित भी हो जाते हैं और हम अपनी पढ़ाई छोड़ देते हैं और अचानक जिस दिन रिजल्ट आता है हमें पता लगता है हमारा एग्ज़ाम पास हो गया. उस समय क्या होता है, जो दिन बीत चुके होते हैं वो हम वापस नहीं ला पाते और बचे हुए दिनों में हम इतनी तैयारी नहीं कर पाते कि वो एग्ज़ाम पास हो जाए, और सिर्फ पछताने के अलावा कुछ नहीं बचता हमारे पास. और इस बात के ऊपर कल भी मैंने देखा कुछ लोगों ने कमेंट्स भी किए हैं कि सर जो आप बात कर रहे हो बिल्कुल सही है, पिछले साल हमारे साथ ऐसा घट चुका है, हमने ये सोच लिया था कि हमारा प्री नहीं पास होगा, हमने पढ़ाई छोड़ दी और अचानक हमारा प्री पास हो गया और फिर हमारे पास वक्त ही नहीं बचा मेन की तैयारी करने का और हम मेन नहीं पास कर पाए. ऐसे दो कमेंट मैंने अपने वॉल पे भी लगाए हैं सिर्फ आपको बताने के लिए कि ऐसा हर साल होता आया है और ऐसा हर साल होगा, क्योंकि पिछले कई सालों में यदि हम देखेंगे कि जो भी अनुमान लगाए गए हाई कट ऑफ के वो सारे गलत साबित हुए और कट ऑफ उससे नीचे ही आया. इसलिए इस साल भी कट ऑफ क्या आएगा ये कोई अनुमान नहीं लगा सकता है. सबसे सही और सटीक स्ट्रेटजी ये है कि यदि मैंने प्री दिया है तो
तो मुझे मेन की तैयारी करनी चाहिए, चाहे मेरे जितने मर्जी अटैम्प्ट हैं, क्योंकि इस तैयारी को करने में मुझे कोई नुकसान नहीं होने वाला। यदि मैं एग्ज़ाम पास कर गया तो मैं मेन में बैठ जाऊंगा, और नहीं किया तो ये तैयारी मेरे किसी और एग्ज़ाम में काम आ जाएगी। पर यदि मैंने तैयारी नहीं की और ये दिन मैंने गवा दिए तो ये वापस नहीं आएगा टाइम। अब बिल्कुल आप ऐसे सीजन में हो कि जहां आपका एक एक दिन की मेहनत आपको नौकरी दिलाने में मदद कर सकता है। अब ऐसे में हम क्या करें, ये दुविधा होती है। 5 एग्जाम हमारे सामने है, कौन सा एग्जाम फोकस करें, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें। इसके लिए पिछले हफ्ते भी मैंने आपको एक वीडियो डाली थी जिसमें ये बताया था कि एक एग्जाम को आप एक दिन फोकस करिए, और अगर आप ऐसा करेंगे तो सभी एग्जाम के लिए आप धीरे धीरे तैयारी कर रहे हैं और कुछ तैयारी कॉमन है, और इस तरीके से आप हर एग्जाम को सफलतापूर्वक पार कर लेंगे। तो मैं आज क्या पढ़ूं, इसके लिए डेली मैं आपके लिए एक वीडियो डाल रहा हूं, उसकी प्लानिंग कर रहा हूं, ताकि आप उस पर चलकर तैयारी कर सकें। उस वीडियो को देखिए, जो बातें बताई गई है उसको फॉलो करिए, सफलता आपको मिलेगी। मान लीजिए आज जैसे हमने IBPS PO मेन की कैसे तैयारी करें ये वीडियो डाल, और मैं IBPS PO में नहीं बैठ रहा, तो मैं क्या करूं? तो आप क्या करेंगे, IBPS PO को का नाम बदल के आप वो नाम कर लेंगे जिस एग्ज़ाम में आप बैठ रहे हैं, और सेम स्ट्रेटजी उस एग्ज़ाम के लिए आप उस दिन अपना लेंगे, तो भी आपको फ़ायदा होगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।